हेलो दोस्तों, नमस्ते, हैप्पी दीपावली दोस्तों। तो आज धनतेरस का दिन है। तो धनतेरस पर मैं 4 व्हीलर गाड़ी लाने जा रही हूँ दोस्तों। गाड़ी पहले से मैं 15 दिन पहले से बुक करके रखी थी। तो मैं पटना जा रही हूँ, बिहार शरीफ से पटना, गाड़ी एजेंसी से लाने के लिए। तो चलिए मैं चलती हूँ गाड़ी लाने, आप भी देखते रहिएगा दोस्तों। और मेरे जिलावासी, देशवासी सभी को मेरे तरफ से हैप्पी दीपावली। दोस्तों बिहार शरीफ से बस खुल गई है। बिहार शरीफ पार कर रहा है दोस्तों। पटना पहुंचने में 2 घंटा लगेंगे एजेंसी तक। 4 व्हीलर गाड़ी लाने के लिए दोस्तों बहुत दिन से सफ़र रही थी गाड़ी लेने के लिए। तो आज फाइनली मैं गाड़ी लाने जा रही हूँ। तो गाड़ी निकालते वक्त आपको फिर मैं दिखाऊंगी दोस्तों। दोस्तों फाइनली अब अपना गाड़ी में बैठ गए हैं। गाड़ी निकल चुकी है तो अपना गाड़ी पर बैठ कर जा रहे हैं बिहार शरीफ।
और बिहार पहुँचने से पहले बजरंग बली मंदिर में पूजा करेंगे दोस्तों।